गाइस कुछ पोरकियों का ना दिमाग खराब हो चुका है। हमारी इंडियन टीम के बारे में उल्टा सीधा बोल रहे हैं। आओ उनकी औकात दिखाते हैं। तो कहते घर के शेर घर में ढेर। तुम्हारे कारनामे ऐसे हारने वाले, तुम अभी 10 साल तक और वर्ल्ड कप नहीं जीतोगे इंशाल्लाह। इनको खुशी इस बात की हो रही है कि इंडिया फाइनल में आके हार गया। अबे तुम्हारी खुद की टीम तो सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंच पाई, यहाँ तक कि तुम्हारी टीम को अफगानिस्तान ने हरा दिया। वे अफगानिस्तान ने। जाओ पहले खुद अपने चूतर धो के आओ, फिर हमें बताना। ये खुशी हो रही है, बहुत खुशी हो रही है, दिल गार्डन गार्डन हो रहे हैं। इन पाकिस्तानी प्लेयर्स का सही था भाई, बिरयानी खा के ग्राउंड पे जाके हक देते थे। मतलब यार हमें भी बहुत खुशी हो रही है तुम्हें ओडीआई वर्ल्ड कप में 8वीं बार हरा के, और लीचड़ो तुम्हें ऐसे ही हराते जाएंगे। जैसे ऑडियंस ने बोला है ना, तेल लगा के डाबर का जी मार दो बाबर का।